हेलो गाइस, वेलकम बैक विद मिनाल खान। अभी मैं मौजूद हूँ रेलवे स्टेशन के अंदर और ये इसका मेन जो है ना एंट्रेंस वाला पार्ट है। बहुत ज़्यादा रश है। आज मैं जा रही हूँ प्लेटफॉर्म नंबर 7 पे। काफ़ी सर्दी आज रेलवे स्टेशन पे। इतनी ठंडी हवा चल रही है। हम लोग बाहर वाली साइड पे आए हैं और सीरियसली हड्डियाँ जम रही हैं, इतनी ठंडी हवा है। हमने एक राउंड लगाया, उसके बाद हम लोग चुप करके अंदर जाके बैठ गए क्योंकि इतनी सर्दी में ना बंदा इधर उधर नहीं फिर सकता। वैसे व्यू काफ़ी अच्छा है, धूप नहीं निकली, ठंडी हवा चल रही है और वैसे भी ना पुरानी ट्रेनें खड़ी हुई हैं यहाँ पे और काफ़ी मज़े का व्यू आ रहा है। एक ये ट्रेन का इंजन लग रहा था, ये आया था और ये वापस लगने जा रहा है।